अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सब? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। आज बहुत प्यारा-सा दिन है, देखें जी इतनी खूबसूरत धूप निकली हुई है आज और ये बहुत महीनों बाद यहाँ तो इतनी स्नो थी, इतनी ठंड थी, अभी इतने महीनों बाद आज इतना प्यारा मौसम है कि सब लोग बाहर निकले हुए हैं और आज यहाँ पे ईस्टर परेड है, इस वजह से भी ये रश है। सब लोग वो देखने के लिए आए हुए हैं और ईस्टर हॉलिडेज़ भी चल रही हैं, लॉन्ग वीकेंड है ये, तो लोग बहुत एन्जॉय कर रहे हैं। Run, run, run! You can be my partner too. जी, तो सब लोग अपनी-अपनी जगह पे बैठे हुए हैं आराम से और ये परेड शुरू हो रही है और यहाँ पे बहुत अच्छी बात है कि सारे लोग अपनी जगह पे हैं, कोई धक्कम-पेल नहीं है, कोई Everybody happy today? If you're happy Any and you know it, coins? clap your hands. Any coins? If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it and you really want to show it. If you're happy and you know it, clap your hands. Yeah! जो हमेशा से हर परेड के शुरू में ये अपने शहर की जितनी भी सर्विसेज होती हैं, ये उनको इंट्रोड्यूस करा रहे होते हैं। बेसिकली ये जैसे फायर वाले हैं, कम्युनिटी में ये भी पता चलता है कि किस सर्विस के लिए आप कहाँ पे रब्ता कर सकते हैं। ये स्ट्रीट कार है हमारी मशहूर टोरंटो की, जिसके पीछे लग जाए तो आपको रास्ता भी नहीं मिलेगा फिर। और ये लोग साथ में बच्चों को कैंडीज़ भी बाँट रहे हैं, चॉकलेट बेसिकली। और ये जो है एम्बुलेंस देखें, ये पुराने दौर वाली जो है वो भी। और इसके बाद अभी ये सारी जो सर्विसेज हैं इनकी पैरामेडिक और सब, ये भी थोड़े-थोड़े से मैंने आपके लिए कैप्चर कर लिए। और ये जो है रेस्क्यू है जो, और ये जी, तो ये बनी भी आ गया और बेसिकली ये ईस्टर बनी त्यौहार है, बच्चों के लिए कहा जा सकता है कि ये त्यौहार है और इसको बहुत तरीक़ों से मनाया जाता है, जिनमें से एक ये भी है कि बच्चे जो हैं एक बास्केट को सजा बना के घर से बाहर रख देते हैं और वो ये सोचते हैं कि ये बास्केट जो है ये बनी आएगा और इस बास्केट को अंडों से और चॉकलेट जो होते हैं ना, चॉकलेट एग मुख्तलिफ कलर के, उनसे भर के जाएगा और बच्चे वो देख के फिर खुश होते हैं, उसको लेते हैं। तो ये इस तरह बच्चे इस त्यौहार को मुख्तलिफ तरीक़ों से मनाते हैं। तो इस तरह जो भी परेड होती है उसको मुख्तलिफ ग्रुप्स भी होते हैं और मुख्तलिफ जो है कम्युनिटी से लोग, और इसके अलावा जो होते हैं क्लब होते हैं बच्चों के लिए भी बड़ों के लिए भी, चाहे वो खेलों के हों, म्यूज़िक बैंड हों, वो सब इसमें जो है वो पार्टिसिपेट करते हैं और एक जो है कि बहुत अच्छा सा माहौल बना देते हैं। और जो बच्चों को छुट्टी होती है लेकिन वो इस तरीके से फिर अपने दिन को बहुत अच्छा सा मनाते हैं, अपने फेवरेट जो करैक्टर्स हैं उनसे मिलते हैं और इसके अलावा बच्चों को बहुत सी मालूमात भी दी जाती हैं इसी थ्रू, जैसे बहुत सी सर्विसेज जो होती हैं, अगर किसी को ज़रूरत हो तो वो कहाँ पे उन सर्विसेज से रब्ता कर सकता है। मुख्तलिफ बैंड्स हैं, म्यूज़िक है, मार्शल आर्ट्स है और बहुत कुछ जो एक्टिविटीज़ हैं उनकी भी जो है वो उनके बारे में भी बताया जाता है बच्चों को।
This is for the grown-ups. हाँ, ये मिस्टर बनी सबको बाय बाय कर दिए हैं और ये अब इख्तिताम भी है और अभी सब लोग अपने घरों को जाएंगे। कोई धक्का नहीं है, कोई रश नहीं है, कोई मतलब एक दूसरे से ऊंची आवाज़ नहीं, कोई बहस नहीं है। सब अपनी अपनी चीज़ें समेटेंगे और आराम से अपने घरों की तरफ चल देंगे। तो यूँ एक बहुत बेहतरीन सा दिन गुजरा आज का और उम्मीद आपको भी अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।